إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اعوذ بك من همزات الشياطين واعوذ بك رب ان يحضرون اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم فليحذر الذين يخالفون عن امره ان تصيبهم فتنه او يصيبهم عذاب اليم اللہ رب العزت کی ہم پر بے شمار نعمتیں ہیں اس قدر نعمتیں کہ اگر کوئی انہیں شمار کرنا چاہے تو یہ بات اس کے بس سے باہر ہے اس کی ان بے شمار نعمتوں میں سے ایک عظیم نعمت یہ ہے کہ اس نے حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہمیں امتی بنایا ہے جو تمام انبیاء اور رسول کے امام اور سب کے سردار ہیں یہ ہمارے لیے ایک بہت ہی بڑا شرف ہے اور اللہ نے ہمیں زندگی گزارنے کے لیے جو نظام حیات دیا ہے وہ اسلام ہے اور اسلام ہر اعتبار سے کامل و مکمل دین ہے کسی قسم کا عیب کسی قسم کا کوئی نقص کسی قسم کی کوئی کمی اس میں نہیں ہے اور اس بات کی گواہی اللہ رب العزت نے خود قرآن کریم میں دی ہے الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا اے لوگو ہم نے تمہارے لیے تمہارا دین مکمل کر دیا الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي تم پر میں نے اپنی نعمت کا اتمام کر لیا وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا اور تمہارے لیے دین اسلام کو پسند کر لیا یہ شہادت کہ دین اسلام مکمل دین ہے کب نازل ہوئی آسمان سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات سے امام قرطبی رحمت اللہ علیہ اور امام ابن کثیر رحمت اللہ علیہ دونوں اپنی تفسیر کی کتابوں میں لکھتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات سے 81 دن پہلے پونے دو مہینے ہو گئے سیدھے سیدھے پونے تین مہینے 81 دن پہلے حجت الوداع کے موقع پر جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میدان عرفات میں موجود تھے اور کم و بیش 125,000 صحابہ کرام آپ کے ساتھ حج کر رہے تھے اس موقع پر یہ آیت نازل ہوئی تو یہ ہمارے لیے اور بہت بڑی نعمت ہے کہ اللہ نے ہمیں وہ دین دیا جس میں کوئی کمی نہیں کوئی عیب نہیں کوئی نقص باقی نہیں ہے اب یہ الگ بات ہے کہ اللہ رب العزت کی اس شہادت کو اللہ رب العزت کے اس اعلان کو اللہ رب العزت کی اس گواہی کو کچھ لوگ نہیں مانتے اگر کوئی آدمی قولن کہے کہ دین ناقص ہے تو کیا وہ مسلمان رہے گا وہ مرتد ہو جائے گا مسلمان ہے اور یہ لفظ کہے وہ مرتد ہو جائے گا کیونکہ اس نے قرآن کریم کی ایک آیت کا انکار کر دیا اور کسی ایک آیت کا منکر بھی کافر ہے مرتد ہے اور قولاً تو ہم کہتے نہیں ڈرتے ہوئے کہ کوئی ہمیں مرتد نہ کر دے لیکن عملاً اور فعلاً ہم یہ کرتے ہیں کہ اسلام مکمل نہیں ہوا امام شاطبی رحمت اللہ علیہ بڑے محقق عالم گزرے ہیں انہوں نے لکھا ہے کہ اگر کوئی آدمی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ سمجھے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دین پورا نہیں پہنچایا بلکہ نعوذ باللہ دین کے پہنچانے میں خیانت سے کام لیا اگر کوئی یہ کہتا ہے تو وہ آدمی بھی مسلمان نہیں رہے گا کیونکہ
उसने इस आयत का इनकार किया, अल्यौम अकमलतु लकुम दीनकुम वअतममतु अलैकुम। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज्जतुल विदा के मौके पर बार बार ये बात फरमा चुके हैं, अला हल बल्लगतु, सहाबा इकराम से मुखातिब होकर कह रहे हैं क्या मैंने दीन तुम्हें पहुंचा दिया। और एक दो अशआर नहीं, आप अंदाजा कर लें कि आपकी उस वक्त उस आवाज को सारी दुनिया न भी सुन रही होगी तो जितने लोग सुन रहे हैं सब ने ये बात की, सब ने एतराफ किया कि या रसूलल्लाह आपने दीन पहुंचा दिया। आज अगर कोई कौलन नहीं अमलन सही, कौलन नहीं फिलन सही, जबान से नहीं जबान काल से नहीं जबान हाल से ही सही, किसी भी एतबार से ये समझे कि दीन में कमी थी और मैंने पूरी की, दीन में कमी थी मेरे इमाम ने पूरी की, दीन में कमी थी मेरे उस्ताद ने पूरी की, दीन में कमी थी मेरे पीर ने पूरी की, वो आदमी मुसलमान नहीं रहे। और ये बात हमारे यहां मेरा आपका माहौल एक ही है, पाकिस्तान के इंडिया के, पता नहीं कोई बंगाली भाई भी हो तो मालूम नहीं, हम अपने माहौल को जानते हैं कि हम जबान से तो कहने की जरूरत नहीं कर सकते क्योंकि हमारे यहाँ जो तकफीर की तलवार है वो बड़ी तेज है, काफर करार देने वाली फैक्ट्रियां हमारे बड़ी लगी हुई हैं, अच्छे भले मुसलमानों को भी काफर करार देते हैं और अगर कोई आयत का मुनकर हो तो वो तो जाहिर है कि उस फैक्ट्री से गुजरे ही गुजरे। हमारा पाक व हिंद का माहौल इस वक्त इस आयत के तनाजर में अगर देखा जाए तो बड़े खतरे में, बिदात धड़ाधड़। और बिदत है क्या, यहां मेरा ख्याल है कि आप माशाल्लाह पढ़े लिखे लोग हैं, इसकी तफसील में जाने की जरूरत नहीं है, सिर्फ एक कलमा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहद मुबारक में वक्त आया हो, मौका आया हो, किसी काम का वक्त आया हो और कोई अमरे माने भी ना हो, कोई अमरे माने भी ना हो कि कोई रुकावट है, माली रुकावट है, कोई खौफ खतरा है, किसी वजह से वो काम नहीं कर सकते थे, फिर भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना किया हो और आज हम वो करें। सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन, खुलफा राशिदीन रज़ी अल्लाह अन्हुम, किसी ने भी ना किया हो, हम जब उसको दीन बना के करेंगे तो क्या होगा। एक लफ्ज है जो बड़ा सख्त लगता है लेकिन हमारे यहां इसकी इतनी जरूरत है आज कि लोगों को इस बात का पता चले कि वो है क्या, बिदत है क्या। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर जितना इस बिदत के बारे में लोगों को बार बार मुतनब्बे किया, बार बार तवज्जो दिलाई, शायद किसी दूसरे मसले के बारे में इतनी तवज्जो नहीं दिलाई। आपका खुतबा मसनूना बड़ा मशहूर है, जुमे का खुतबा जिसे कह लें, निकाह का खुतबा कह लें, निकाह में भी वो खुतबा, जुमा में भी वो खुतबा, और तकरीबन अगर थोड़ा सा दर्स लंबा है, दर्स थोड़ा लंबा है, एक होता है कलमा जिसको यहाँ कलमा कहते हैं, उठे दो तीन चार पांच सात मिनट में खत्म कर दिया, अब वो अगर पूरा खुतबा मसनूना पड़ेगा तो उसका तो वक्त गया ना उसी में। लेकिन अगर दर्स थोड़ा लंबा हो, पता है कि भाई बर्दाश्त करेंगे, उस वक्त अमूमन वो खुतबा पढ़ा जाता है और मैंने आज पढ़ा है, आपने यकीन सुना होगा। अम्मा बाद फइन्ना खैर अलहदीस किताबुल्लाह, ये अल्फाज सुने होंगे ना आपने। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह की हमदोसना के बाद फरमाया, अम्मा बाद का माना क्या होता है कि अल्लाह की हमदोसना मैंने कर दी इसके बाद, अम्मा बाद फइन्ना खैर अलहदीस किताबुल्लाह, बेहतरीन बात अल्लाह की किताब, अल्लाह का कलाम, अल्लाह का कुरान, व खैर अलहदी हदी मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और बेहतरीन रास्ता, बेहतरीन तरीका और बेहतरीन राह जिंदगी अगर है तो वो है जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इख्तियार की और हमारे लिए मुकर्रर फरमाई। खैर हदी हदी मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व शर अल उमूर मुहदसात,
ये हैं कलिमात जो खास खुतबा के मैं आपके सामने बतौर इस्तदलाल यहाँ रखना चाहता हूँ कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतनी दावत, इतनी तबलीग, इतना इस मामले में लोगों को मुतनब्बे किया कि जितना किसी दूसरे मामले में। तमाम वो अमूर जो के नए ईजाद किए जाए, मुहदसात, मुहदसात जो शुरू में मैंने कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहद मुबारक में जरूरत आई, वक्त आया, माने कोई नहीं। तीनों चीजें, जरूरत आई, वक्त आया, माने कोई नहीं है, इसके बावजूद आपने किया, वो है मुहदत, वो है खुद ईजाद करदा। उसे ईजाद बंदा कहें, खुद साख्ता कहें, मौजू कहें, मनगर्त कहें, कोई भी लफ्ज कहें। ये जो हमारे यहां अमूर इस आजकल मरवज हैं पाको हिंद में बड़े जोर शोर से, वो इसके तहत आते हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आते हैं इन शर्रल उमूरे मुहदसात, तमाम नए ईजाद करदा जो दीन से ताल्लुक नहीं रखते। यहां एक बात और भी मैं जिक्र कर दूं, वो अमूर जो दीन से ताल्लुक नहीं रखते। अब कुछ अमूर हैं जिनका ताल्लुक दीन से है, कुछ का ताल्लुक दुनिया से है। कभी कभी ऐसा होता है कि कहे ना कुल लबित आतिन दलाला, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में बदतरीन अमूर वो हैं जो दीन में ईजाद किए जाएं, जो ना कुरान करीम में, ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा में, ना सहाबा खुलफा राशिदीन रज़ियल्लाहु अन्हुम के अहद मुबारक में जब नहीं थे, उनको ईजाद किया जाए, कहा गया बिदअत। तक कहते हैं जी हाँ तुमने घड़ी पहनी हुई है, ये भी बिदअत। आज यहां स्पीकर नहीं है, कहेंगे लाउड स्पीकर रखा हुआ है, ये भी बिदअत है। तुम्हारी इलाके, तुम गाड़ी में बैठ के आए हो, ये है वो है, ये बिदअत नहीं, ये दुनिया है। क्या कोई शख्स कह सकता है कि मैं घड़ी स्वाब समझ के पहनता हूं, गाड़ी स्वाब समझ के इस्तेमाल करता हूं? ये हमारी जरूरतें हैं, जिंदगी की मजबूरियां। जब इसको दीन समझकर, दीन में, शरीयत में उसका एक हिस्सा समझते हुए सरंजाम देगा तो फिर वो बिदअत बनेगी। और हमारे यहां गिनती करने की जरूरत नहीं है, इतने वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सच फरमाया था, मैं याश मिन कुम बादी फसयरा इख्तलाफन कसीरा, जो मेरे बाद जिंदा रहेगा वो बेशुमार इख्तलाफात देखेगा। कोई किसी तरफ खींच रहा है, कोई किसी तरफ खींच रहा है, कोई किसी तरफ, कोई किसी चीज की दावत दे रहा है, कोई कह रहा है कि मेरे मेरे सिवा कुछ भी नहीं। आपके शायद इल्म में है या नहीं कि एक साहब ने ये कहा है कि तुम पर वाजिब है कि मेरे लिटरेचर से बाहर मत जाओ, जो मैंने लिखा है सिर्फ वो पढ़ो, सिर्फ उस पर अमल करो, बाहर किसी का लिखा हुआ मत पढ़ो। अब ये अपने मानने वालों को क्या सबक दे रहा है कि तुमने कुएं का मेंढक रहना है, जो कुछ कुएं में है सिर्फ यही है बाहर में। जबकि ये बात तो हम किसी सहाबी के बारे में कह सकते, किसी आम आदमी के बारे में कैसे कहेंगे, आलम के बारे में कैसे कहेंगे? तुम पर मेरा लिटरेचर वाजिब है, इस मेरे लिटरेचर के अलावा कोई लिटरेचर नंबर पाको हिंद की बड़ी मशहूर शख्सियत। अब जब हम बाहर नहीं निकलेंगे तो जाहिर है कि वही नतीजा होगा कि जो कुछ वो कह रहे हैं, कोई अपनी शख्सियत की तरफ दावत दे रहा है, कोई अपने किसी टोले को, ग्रोह को, अपना सारा कुछ बनाए हुए है, उसकी दावत उस तरफ है, कोई जमात, कोई शहर, कोई किसी तरह अजीब और गरीब किस्म की दावतें हैं। जबकि अगर सही मानों में दीन हासिल करना है तो फिर हमें इन टोलों में नहीं, दीन कहां कहां से मिलेगा? दीन मिलेगा अल्लाह रब्बुल इज्जत की किताब से और हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से। और क्या एक आदमी इन सब चीजों का हाफिज और आलम हो सकता है? सिर्फ एक आदमी, मुझ में कमी, शेख में कमी, इनमें कमी, सब में कमी कोई ना। जब एक आदमी को इस अंदाज से आप मानना शुरू करेंगे तो आपने तो उसे गोया नबी बना लिया ना। मा यंतिकुन अल हवा इन हुवा इल्ला वहयुन यूहा, वो तो नबी हैं।
इस आदमी को इतना दर्जा दे दिया। नतीजा ये कि आज बरसगीर को हिंद में सबसे बदतरीन जितनी बिदतें हैं उसी टोले में सबसे ज्यादा बिदती, सबसे ज्यादा मुशरक यही एक टोला है। और वजह सिर्फ ये है कि हम इधर उधर जाने को तैयार नहीं है, हमें वही चाहिए जो हमारे हजरत ने कहा है। अब सिर्फ हजरत कहने से किसी के यहाँ ये गलतफहमी ना हो जाए कि मैं शायद किसी तबलीगी जमात वाले को, उनके यहाँ हजरत है ना, हजरत साहब ने फरमाया ये तो हजरत हैं, हमारे यहाँ आला हजरत भी हैं। हमारे यहाँ एक आला हजरत भी है, उनकी जमात में आप देखेंगे कि ये सिलसिला बकसरत मौजूद है। क्योंकि वो बात कितनी अजीब बात है कि हम दुनियादारी का मामला हो, हमें 10 रियाल की चीज खरीदना हो तो हम आधा बाजार छान मारते हैं, वहां देखो वहां देखो वहां देखो, जहां से अच्छी मिले, बेहतर क्वालिटी मिले, सस्ती मिले ले लो, इसीलिए भागते हैं इधर उधर। यार दुनिया में आपने 10 रियाल खर्च करने हैं तो इतनी मेहनत, पहले घर से निकलने से पहले कोशिश होती है मोबाइल खोलो इसमें ऐप है पांडा लूलू फलां ढमखां, कहां आज वो लगी हुई है सेल, ऑफर कहां कहां है, करते हैं ये नहीं, हर घर घर की ये कहानी है। कोशिश करेंगे कि वहां जाएं जहां सेल लगी हुई है, कुछ सस्ती चीजें मिल जाएंगी, चीज वही है सेल, इसके लिए इतनी मेहनत। और जिसके बगैर हम ना दुनिया में किसी काम के हैं ना आखिरत में हमारा कोई सुरखुरी का कोई जरिया बन सकता है, उसकी हमें परवाही। दीन को हमने इतना बेकार समझ लिया, इतने नाकारा चीज समझ लिया, इसके लिए एक आदमी ने कह दिया कि मेरा लिटरेचर और बस, बाहर निकलने के लिए तैयार नहीं। नतीजा अगर वही होगा कि वो बाहर जो कुछ वो कह रहे हैं, बल्कि यकीन माने कि बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो हमारे इस मकतबे फिक्र में मरोवज हैं और उनके इमाम साहब उनके मूजिद उनके बानी उससे मना कर रहे हैं, यानी वो अपने पीर से भी आगे बढ़ गए। बिदआत का कुछ हिस्सा पीर ने दिया, कुछ हिस्सा मरीदों ने अपनी तरफ से डाल दिया। नतीजा क्या होगा कि ये जितने भी इस तरह के अमूर होंगे, चाहे वो कितनी चमक दमक हो, कितना उसमें बजाहर आपको ये चीजें बहुत खूबसूरत लगेंगी, ऐन दीन ऐन इस्लाम नजर आएगा, करने वाले भी ऐन मुसलमान नजर आएंगे फर्स्ट क्लास के साथ। एक अरसा पहले मैंने एक मजमून लिखा था, उसका मैं थोड़ा सा हवाला दे दूं। मजमून का अनवान मैंने रखा था हसीन धोखे, खूबसूरत धोखे। अब इन कामों में से मैं अब गिनती नहीं करता उनकी, उनमें से आप बहुत सारी चीजें हैं आपके सामने हैं, नाम लेने की बिदा तो आप जानते ही ना क्या क्या है, हर महीने में बिदत, हर हफ्ते में बिदत, हर दिन में बिदत। अगर इन बिदात का और इन उर्सों का और इन मेलों ठेलों का आपने अंदाजा करना हो, यहां के इस कैलेंडरों में तो आपको कुछ मिलेगा नहीं। सऊदी कैलेंडरों में क्या मिलता है, ज्यादा से ज्यादा ये मिलेगा कि एक हदीस लिखी हुई है वो कैलेंडर में मौजूद है, या फिर ये होगा कि उन्होंने कोई काम की बात, किसी आलम की बात, कोई ना कोई चीज उन्होंने लिख रखी है। बस हमारे पाकिस्तान इंडिया के कैलेंडर देखें आप, जंत्री एक होती है, जंत्री छोटी सी डायरी समझ लें पॉकेट साइज, पूरा सफा भरा हुआ होता है, ऊपर तारीख है, नीचे फलां का और फलां का मजार, फलां का दरबार, फलां तारीख, एक एक दिन में पूरा पूरा सफा भरा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा गए हैं सही बुखारी सही मुस्लिम उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं, मन अहदथ फी अमरिना हाज़ा मा लैसा मिन्हु फहुवा रद्द, जिसने इस दीन में कोई भी ऐसी चीज अहदसा मुहदस घड़ के डाली, लैसा अलैहि अमरुना, जिसका हमने हुक्म नहीं दिया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि हमने हुक्म नहीं दिया,
किसी ने बना के दीन में डाल दी, दीन का नाम दिया, अजर स्वाब के हवाले से उस काम को सरंजाम दिया, फहवा रद्द, वो मरदूद है, काम मरदूद है, और काम करने वाले का क्या हाल होगा। दूसरी हदीस में नबी फरमाते हैं, एक ये कि जिसने कोई ऐसा काम मन अहदस, और दूसरी हदीस में मुस्लिम में है, मन आमिला आमलन लैस अलैहि अमरुना फहुवा रद्द, जिसने कोई ऐसा काम किया जिसका हमने हुक्म नहीं दिया वो रद्द। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस जिम्मेदारी को इतना सख्ती के साथ बार बार दोहराया कि बिदत गुमराही, बिदत गुमराही, बिदत गुमराही, बिदत का नतीजा जहन्नम, कुल बिदअतिन ज़लाला व कुल ज़लालतिन फिन्नार, हर बिदत गुमराही, हर गुमराही जहन्नम में ले जाने वाली। और हमारे यहां पढ़े लिखे लोगों में, आम लोग तो खैर इतनी बेचारे तफसील में नहीं जा पाते, पढ़े लिखे लोगों में उन्होंने बिदत को भी दो हिस्सों में तकसीम कर दिया अपनी मर्जी से। कहते हैं कुछ बिदात बिदाते हसना हैं और कुछ बिदात बिदाते सैया हैं, हम सैया नहीं हसना कर रहे। अब हसना को हसना किसने कहा है? हसना को हसना कहने के लिए एक अथॉरिटी होनी चाहिए, मैंने जो काम किया मेरे नजदीक हसना, इन्होंने जो काम किया इनके नजदीक हसना, ये जो काम कर रहे हैं इनके नजदीक हसना, फिर तो हसना और खपात ही खत्म। और फिर इससे भी बढ़कर ये कि हसना सैया इस तकसीम को आप रख लीजिए और इसके ऊपर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद लाइए, कुल बिदअतिन दलाला। कुल्ला का लफ्ज तो मारूफ है हमारे यहां, कुल्लो कुल्लो, या ये हदीस को भी इस तरह पढ़ा जाता है, कुल्लो बिदअतिन दलाला और कुल्ला बिदअतिन दलाला, दोनों तरह का ये मौजूद है। और कुल्लो वाहद तो आप जानते हैं ना, बाकी कोई हो ना, यहां अरबों में मरवज है कुछ भी, कुल्लो वाहद नहीं, ये मुर्गी ले लो, ये बाहर से हलाल जिबा होके आई है, ये बल्गारिया या फलां की, कुल्लो वाहद, ये कुल्लो वाहद जो है ना, इसको हम समझते हैं अच्छी तरह कि सब बराबर है, कुल्लो सब। और नबी से फरमाते हैं कुल्ल बिदअतिन दलाल, हर बिदत गुमराही, सब की सब बिदतें गुमराही। अब मौलवी कह रहा है कि हमने कुछ अच्छी भी बिदतें रखी हैं इजाद करके, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं नहीं, हर बिदत गुमराही। बात मौलवी की मानी जाएगी या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की? वादे सी बात, कोई इसमें इबहाम नहीं, कोई इसमें दूसरी राय नहीं हो सकती कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमा दिया कुल बिदअतिन दलाला, बात खत्म हो गई। सुनन नसाई और सही इब्न खुज़ैमा में वकुल दलालति फिन्नार के अल्फाज भी सही सनद से साबित हैं कि हर गुमराही जहन्नम में ले जाएगी। और वाज़े बात, हमारे यहां हर महीने में बिदात हैं, उनमें से कुछ बिदात, हमारा जो मरवज महीना है माह सफर, महरम गुजर गया, महरम में भी एक पार्टी ने बड़ा कुछ रखा हुआ, उस पार्टी की देखा देखी हम भी करते थे, महर्रम के महीना में ताजिया शिया भी निकाल रहे हैं सुन्नी भी निकाल रहे हैं। महर्रम के महीना में जिस तरह का अंदाज शिया का होता है सेम हमारे मौलवियों का भी होता है, शिया भी रो रहा है, रुला रहा है, झूठी कहानियां बक रहा है, और सुन्नी मौलवियों में बहुत से ऐसे मौलवी हैं कि वो महर्रम के महीना में वही कहानियां ला के रोएंगे रुलाएंगे, और ऐसे माहौल बना दिया हुआ था अपनी मस्जिदों में कि जैसे ये भी शिया का इमाम बड़ा ही झूठी और मनगढ़ंत खान, ताजिया उनका ताजिया इनका, ये रोने रुलाने की मजल से उनकी, रोने रुलाने की मजल से इनकी, वो सारे का सारा माहौल हमने भी अपनाया हुआ है, अभी तो कल की बात है। और बड़े अजीब गरीब उनके उनके तो खैर लाने वाले बड़े अजीब गरीब वाकया तो लतीफे तक बने हुए हैं, मैंने गालबन यहाँ किसी मौका पर जिक्र किए थे कि शिया हजरात जो हैं उनके यहाँ पैसा कमाने का अंदाज है अजीब अंदाज, उनके स्टेज जरा हमारी तरह के नहीं होते, कुर्सी पे बैठ के टेबल रख लिया स्टेज बन गया,
कुछ लोगों के जितने जितने बातिल की तरफ बढ़ते हैं उतने उतने स्टेज ऊंचे होते हैं। आप अंदाजा करके देख लें, जितने बातिल नजरियात ज्यादा हैं उतने स्टेज जबरदस्त, पैसा ज्यादा, अखराजात ज्यादा, रंग रोगन बहुत ज्यादा। एक तकरीर आप शायद सुनते होंगे कभी कभी, क्लिप है छोटा सा, बड़ा अजीब सा, वो जिसमें कहता है कि ईसा अलैहिस्सलाम तो कहा करते थे ना कुम बिज़्निल्लाह, क्लिप है जेन में किसी के, बड़ी फर्स्ट क्लास मसनद है, ऊंचा स्टेज है, हरे रंग का जर्क बर्क किस्म का स्टेज बना हुआ। मौलाना कहते हैं कि तुम्हारे किसी ईसाई के साथ मुनाज़रा हो गया कि तुम्हारे नबी तो मुर्दे को जिंदा करते थे लेकिन कहते थे कुम बिज़्निल्लाह, अल्लाह के हुक्म से खड़े हो जाओ, और हमारी सरकार, हमारी सरकार ने कहा मुर्गी लाओ ज़िबा करो काट पीट के, हड्डियां अलग गोश्त अलग, कहा कुम बेजनी मेरे हुक्म से खड़ी हो जाओ, मुर्गी खड़ी हो। जितने जितने गलत नजरियात, जितनी जितनी बातल किस्म की फिक्र, उतने जबरदस्त स्टेज। ये हमारे अहले सुन्नत में साहिब है, नाम तो लेना पड़ेगा ना अहले सुन्नत का, क्या करेंगे। और दूसरे ये साहब जो मैं बता रहा हूं, जो पिछले महीना में कारस्तानियां करते रहे, उन्हीं में से एक की पिछले से पिछले साल की कारस्तानी आई, क्लिप आपने देखा होगा, बड़ा ऊंचा स्टेज लगा हुआ है, वो जज्बात में आते रोते पीटते लोगों को रुलाते, अपने स्टेज से छलांग लगाई, सामने पंखा था, पंखे पे जाके लटक गए जैसे चमगादड़ रात को, नहीं दरख्तों पर लटके हुए होते उल्टे, देखा किसी ने? ये नहीं, आम भी रिकॉर्ड मौजूद है मेरे पास महफूज है। कहां से ये दीन लाए? इस दीन को अगर कोई काफर देखता, अगर हम उनको मुसलमान मान लेते हैं कि हमारे हैं, हमारी कुछ मजबूरी है कि उन्हें हम मुसलमान मानेंगे, हमारे नबी की बीवियों का इतना गंदा नहीं, सिर्फ छोटा सा फर्क है कि वो हजरत अली को पहले नंबर पर मानते हैं बस, बाकी वाले सुन्नत के मुताबिक ही अमल करते हैं। शिया कहलवाएंगे लेकिन उनमें से जैदी शिया, ये यमन में है, हमारे पाकिस्तान में हमने कई जैदी देखे, वो असली शिया है, नाम से जैदी है लेकिन असली वही है। इन लोगों के लिए शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह ने कहा कि उन्हें आप काफर न कहें, क्योंकि बाकी सारे मसाइल में वो सही है। और वो लोग जिनके यहां हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु इलाह हैं, ये जिनकी मैं बातें कर रहा हूं ना, ये जो बड़ी छलांगे लगाते और पंखों को चिमरते हैं, इतनी बदज़बानियां, हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु को वो इंसान मानने को तैयार नहीं, कहते हैं वो इलाह हैं, वो खालिक हैं, वो मालिक हैं, सारा कुछ वो है। जो माने के अली इलाह है, जो माने के कुरान नाकिस है, जो माने कि जिब्राइल अस्सलाम भूल गए, गलती हो गई, आना था अली पे आ गए नबी पे, अब ये अकायद तो आप सुनते ही होंगे ना, जिनके ये अकायद हैं मुकाफर है। मैं इसलिए कह रहा हूं कि हमारी मजबूरी है कि हम उनको मुतलकन काफर नहीं कह सकते, हैं हमारे खाते में लेकिन करतूत उनके ये है। अजीब व गरीब किस्म की हरकत, मुहर्रम के महीना में को रंग रंग चीजें आती हैं, और ये सफर हमारे लोगों के लिए, अहले सुन्नत के लिए, और सफर के महीना में हमारे अहले सुन्नत ने एक 13 तेजी करके बनाया हुआ है, सफर काफी हिस्सा गुजर गया है, मुमकिन है कई दरस आपने इस मौजू पर सुने होंगे। पहली बात ये कि सफर को सफर क्यों कहा गया, ये भी तो एक मसला है ना, महीनों के नामों की उनकी वजह तस्मिया भी मौजूद है, ज़ुल्क़ादा मुहर्रम, ज़ुल्क़ादा ज़ुल्हज्जा और मुहर्रम, ये तीन महीने हैं ना मुसलसल, ये तीन महीने हैं जिनको हुरमत वाले महीने करार दिया गया। सूरह तौबा में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इशारा फरमाया इन आयत शहूर अंद अल्लाह इसन आशर शहर फी किताबिल्लाह यौम खलक अस्समावात वल अर्ध मिन्हा अरबअतुन हुरम, जब से अल्लाह ने जमीन व आसमान बनाए हैं तब से अल्लाह के यहां महीनों की तादाद 12, मिन्हा अरबअतुन हुरम, उनमें से चार महीने हुरमत वाले। सही बुखारी और सही मुस्लिम में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
हुर्मत वाले महीनों को जब मुकर्रर फरमाया तो फरमाया सलासुन मुतवालियात, तीन महीने मुसलसल, ज़ुल्क़ादा, ज़ुल्हज्जा और मुहर्रम, रजब और मुदर अल्लज़ी बैना जमादा व शाबान, और चौथा महीना है रजब जो कि जमादे सानी और शाबान के दरमियान। अहले जाहिलियत अरब लोग, अहले जाहिलियत में क्या सिर्फ अरब ही आएंगे? इस्लाम से पहले जितने लोग थे उनका अहले जाहिलियत के नाम से ही उनका तारफ होता है। सारे लोग नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से पहले ये महीने तो जानते थे लेकिन इन महीनों में अपनी मर्जी से तोड़फोड़ किया करते थे। इन्नम नसीउ ज़ियादतुन फिल कुफ्र, जहां अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया ना कि महीनों की तादाद 12 है, उनमें से चार हुर्मत वाले हैं। काफिर लोग, अहले जाहिलियत के लोग जो हैं वो हुर्मत वाले चार महीने जब चाहते किसी को आगे करते, किसी को जिस महीने में हमें कोई काम है वो हुर्मत वाला नहीं, डाका डालने का इरादा है वो हुर्मत वाला नहीं, अगला महीना और हत्ता के हज को उन्होंने ज़ुल्हज से निकालकर कई महीनों में रखा हुआ था, कभी किसी महीने में आ रहा आज, कभी किसी महीने आ रहा। जब बदलेंगे महीना हुर्मत वाला तो जाहिर है कि महीने बदलते जाएंगे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस साल हज किया उस साल ही ज़ुल्हज में हज था, ये शायद बात आपके समझ में आ रही है या नहीं। पहले किसी और महीने में हज हुआ, फिर किसी और महीने में हज हुआ, किसी और महीने में हज हुआ, और बाद रिवायत में वाज़ह तौर पर मौजूद है कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु जब हज करने गए तो ज़ुल्क़ादा में हज था, मुशरिकीन ने यह सिलसिला तय किया हुआ था। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज किया तो वो हज ज़ुल्हज में आया। आपने वो अल्फाज जो खुतबा में इरशाद फरमाया है ना, जमाना घूम फिर कर फिर अपनी असल पर आ चुका है, यानी हज कई महीनों से होते हुए अब ज़ुल्हज में आ गया, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अब किसको जरूरत होगी किसको आगे पीछे कर। इन हुर्मत वाले तीन महीनों में वो लोग डाका वाका नहीं डालते थे, फंसे हुए हैं, तीन महीने गुजर गए तो चौथा महीना कौन सा शुरू हुआ? यही सबर का महीना। अब वो अपने घरों से डाके के लिए, चोरी शिकारी के लिए निकल जाते, घर खाली हो जाते मर्दों से। खाली को हमारे यहाँ उर्दू में क्या कहते हैं? जीरो जो है, सिवर कहते हैं ना, घर जो है वो जीरो हो जाते मर्दों से, खाली हो जाते। इस महीने का नाम इसलिए सफर रखा गया कि ये घरों से सारे लोग महीने में निकल जा करते थे, और बाद में ये भी कहा कि इस महीने में लूट खसूट करके लोगों की जेबों को सफर करते थे। और ये भी बात बनती है कि जब लोग निकलते थे उनके घर सफर, जहां जाके लूट मार करते थे उनकी जेबें सफर। इस सफर के महीना के साथ हमारे लोगों ने क्या क्या जोड़ रखा है वो आप कहेंगे जी सफर का महीना नाउज़ुबिल्लाह मनहूस है, और खास तौर पर इसका आखिरी चहारशंबा जो अभी बुध आने वाली है ना, आखिरी चहारशंबा या अगली बुध होगी, आखिरी चहारशंबा नाउज़ुबिल्लाह मनहूस दिन है। क्यों भाई? कहते हैं कि इस चहारशंबा में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इधर मनहूस करार दे रहे हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस चहारशंबा को बीमार हुए थे, ये बीमारी चलते हुए आपकी वफात तक ले गई, इस बिना पे वो अफसोस कर रहे हैं। और उन्हीं की अक्सरियत ये कहती है कि चहारशंबा को आपने गुस्ले शिफा फरमाया था, उस गुस्ले शिफा की खुशी में खुशियां मनाते हैं, शिरिनियां बांटते हैं और रंग बिरंगे कपड़े पहनते हैं, चहारशंबा में ये सारे काम जो है वो सर अंजाम देते हैं, और नाम ये दिया जाता है कि ये दिन जो है वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुस्ले शिफा का दिन है। मैंने जिन आला हजरत का थोड़ा सा तारफ करवाया है उनकी दो किताबें हैं, इरफान शरीयत और दूसरी है अहकाम शरीयत, उनके फतवे हैं इसमें, लोगों के सवाल इनके जवाब, उनसे पूछा गया कि ये चहारशंबा की हकीकत क्या है, लोग कहते हैं ये मनहूस है, तो उन्होंने कहा ये मनगढ़ंत बात है, ला असल, इसकी कोई असल नहीं है, ये मनगढ़ंत बात।
कहा गया कि लोग इसमें नए कपड़े पहनते हैं, मिठाइयां बांटते हैं, ये करते हैं, वो करते हैं। कहा गया कि इसमें कोई चीज ऐसी जायज नहीं। नए कपड़े पहनना, मिठाइयां बांटना, खुशियां मनाना सरासर इस दिन की हकीकत के खिलाफ है। ये बात उन्होंने खुद लिखी है कि इस चहारशंपा से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मर्ज़ुल मौत, जिस मर्ज में आप वफात पा गए, वो इस बुध को शुरू हुई थी। हमारे यहाँ कोई खुशी मनाने वाले हैं, कोई गमी करने वाले हैं, कोई कुछ करने वाले हैं, कहते हैं कि नई दुल्हा दुल्हन, नए दुल्हा दुल्हन 13 दिन के लिए इस माह सफर में एक दूसरे से ना मिले। अब उन बेचारों के लिए तो अजाब बन गया ना ये महीना। नए दुल्हा दुल्हन है, अब 13 दिन के लिए एक दूसरे मिल नहीं सकते, और फिर जो पुराने दुल्हा दुल्हन है उनके लिए 3 दिन रखे। नए दुल्हा दुल्हन 13 दिन, उनके लिए तो बड़ा अजाब हो गया ना। उनको तो चाहिए था कि बेचारे रोज मिले, कहा ये 13 दिन ना मिले। और बाबियों को, बूढ़ों को कहा कि ये 3 दिन ना मिले, ये 3 दिन में भी काफी हो जाए। कहां से ये शरीयत लाए, कहां से ये मिसाल लेके आए? ना ये महीना ऐसा है कि जिसको मनहूस कहा जाए, ना ये दिन ऐसे हैं चहारशंबा या दूसरा। कई लोगों ने कहा कि उसी कुरान करीम में आता है कि फलां कौम पर अल्लाह ताला ने अजाब भेजा, और वो अजाब जो है 7 रातें और 8 दिन तक वो अजाब वो मुसलसल जारी रहा। फी अयाम नहसात, मनहूस दिनों में। अब मनहूस क्या वो दिन मनहूस थे सबके लिए? उलमाए तफसीर ने ये बात बड़ी तफसील से लिखी कि उनके लिए जिस कौम पर अजाब नाजिल हुआ उनके लिए वो दिन मनहूस था, क्योंकि वो तो काबू आ गए ना। जिस दिन हाथी वालों को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तबाह करवाया, अबरा और उसकी कौम के लिए वो दिन मनहूस था या नहीं? और वही दिन मक्का वालों के लिए मुबारक था कि उनकी जान छूट गई एक बदबस जो काबा को ढाने के लिए आ रहा था। जिस दिन हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के मुकाबले में जो फिरौन था, फिरौन को अल्लाह ने गर्क किया, फिरौन और उसकी कौम के लिए वो दिन मनहूस था या नहीं? उनके लिए था। वही दिन मूसा अलैहिस्सलाम के लिए मुबारक दिन था, अल्लाह ने निजात अता फरमाई। तो इसका माना यह हुआ कि कोई खास दिन हमेशा के लिए मनहूस नहीं, वही दिन किसी के लिए मनहूस है, किसी के लिए वो मुबारक है। हमारे यहां लोगों ने अजीब सा अपने लिए सिलसिला बना दिया कि ये महीना मनहूस है, इसमें शादी ना करें, पिछला महीना वो दूसरे नहीं करने देते। महर्रम के महीने में दूसरी पार्टी ने डंडा लगाया हुआ है पाक व हित में, वो गिनती के लोग हैं, उंगलियों पे गिने जा सकते हैं, लेकिन हुकूमत उनकी है। महर्रम के महीने में आप सुन्नियों में शादी नहीं सुनेंगे। क्यों भाई? हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु की शहादत। सफर में शादी मत करो, ये मनहूस है। ये तो शादी शुदा को अलग कर देते हैं, तो नए शादी कहां करने देंगे लोग? और अजीब तसव्वुर देखे हमारे लोगों की जहालत का, कम अकली का, रबीउल अव्वल में जाके शादी कर रहे हैं। रबीउल अव्वल में शादी? क्या वहां रबीउल अव्वल में ऐसा कोई वाकया पेश नहीं आया कि जिसे कहा जाए कि गम वाला वाकया था वो? इस पूरी कायनात के सबसे अजीम तरीन इंसान हमारे नबी पर रबीउल अव्वल में फौत हुए थे। परवाह नहीं, रबीउल अव्वल में शादियां करेंगे, मुहर्रम में नहीं कर रहे। सफर में बीमार हुए थे इसलिए नहीं कर रहे मुहर्रम में। हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु बड़े थे या नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े थे? कम अकली की इंतहा है। इस तरफ हमारी तवज्जो ही नहीं जाती। हम समझते हैं कि नहीं, हम एहतराम में, हम इकराम में। आप सब बैठे हुए, क्या आप में से कोई हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु के खिलाफ है? हम सारे दिलो जान से उनको चाहते हैं, हमारे सर का ताज थे। लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकाबले में लाएंगे तो फिर उनकी वो नवासे हैं, वो नाना हैं, वो नबी हैं, ये उम्मती हैं। कितना भी दर्जा होगा, किसी भी एतबार से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कोई मुकाबला नहीं। आपकी वफात जिस महीने में हुई, और आपकी वफात भी वफात शहादत है, इस बात का तो इल्म है ना आपको।
नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौत मौत शहादत वफात वफात शहादत वो भी शहीद हुए ये भी शहीद हुए और इस महीना में अहदे जाहिलियत में जो कुछ किया जा रहा था हमारे लोगों ने कुछ और बढ़ा दिया जबकि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साफ तरदीद कर दी। सही बुखारी में हदीस मौजूद है ला अदवा वला तैयारता वला हाम वला सफर चार चीजों के नाम लिए सही बुखारी में हदीस मौजूद है। ला अदवा कोई बीमारी मुतादी नहीं हमारे यहां तो ये बड़ा हो गया ना आहिस्ता आहिस्ता लोगों का इस हदीस से भी शायद ईमान उठा दिया गया या उठाने पर मजबूर कर दिया गया कि नहीं जी नहीं वायरस है फैल गया है ये हो गया वो हो गया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम था ला अदवा कोई बीमारी मुतादी नहीं एक से उतरकर दूसरे को नहीं लगती जब तक अल्लाह ना लगे। ऊंट वाला वाक्या मारूं है ना आदमी आके शिकायत करता यार सुलाश कर ऊंट मेरे ऊँटों में आके मिल गया था और मेरे ऊँटों में खारिश आ गई उसने कहा किसके ऊँट को किससे खारिश आई थी आखिर एक जगह पे जाके रुकना पड़ेगा ना कि ऊपर से ये सारा कुछ होता है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा गए हैं ला अदवा। रहा मामला एहतियात का कोई हर्ज नहीं एहतियात करें लेकिन ईमान तो कायम रहे ना एहतियात कर लें। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक कोढ़ी आदमी आ रहा था उन दिनों ये बहुत सारी हदीसें बहुत सारे वाक्यात बहुत सारे दलाइल दिए गए एहतियात करने में कोई हर्ज नहीं कोड़ी आ रहा था फरमाया तुम रुक जाओ तुम्हारी बैत हमने कबूल की बाकी सबकी बैत हाथ के जरिए कबूल की क्यों रोक दिया टाउन वाले शहर में तुम ना जाओ जिस शहर में टाउन फैली है वहां के लोग बाहर ना आए। क्या नबी सल्लम खुद ये कहें कि अदवा नहीं और फिर भी मना करें सिर्फ हमारे ईमान के लिए हमारे अकीदे की पुख्तगी के लिए कि कहीं हमारे अकीदे में कोई डोल ना आ जाए अगर बीमारी लाता है तो सिर्फ अल्लाह निकालता है तो सिर्फ अल्लाह और ये जो कुछ होता है ये सारे के सारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एहतियाती तदबीरों के तौर पर तो एहतियात करने में कोई हर्ज नहीं लेकिन कोई मुतअद्दी बीमारी नहीं ला अदवा वला तैयारता हमारे यहाँ ये भी बिदात में से खुराफात में से अहद जाहलीत के कामों में से आज भी मौजूद है वो परिंदा उड़ाया करते थे इधर गया तो सफर करेंगे इधर गया तो नहीं करेंगे हमारे यहाँ घर से निकलते ही सामने से बिल्ली गुजर जाए आइए नहीं कहते हैं कि बिल्ली रास्ता काट गया अब हमारा काम नहीं होगा घर से ही बददिली के साथ निकल रहे हैं। कई लोग ऐसे हैं कि वो कहेंगे आज घर से निकलते ही फलाने का मुंह देख लिया अब वो फलाना हो सकता है कि तुमसे हजार गुना बेहतर हो जिसे तुम मनहूस समझ रहे हो कि आज उसका मुंह देख लिया इसलिए साथ ये भी कहते हैं सारा दिन सारा बुरा निकला है क्यों सुबह घर से निकलते उसका मुंह देख लिया। ये खुराफात अहदे जाहलियत से आ रही है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन चीजों का कला खमा करके गए लेकिन हमारे अंदर फिर से आपने सख्ती के साथ इन चीजों से मना किया और हदीस भी सही बुखारी की मुस्तनद जिसमें कोई शक वाली बात नहीं हमारे यहां बिल्कुल ही इसको परवाह नहीं किया। वला हम्मा ये मेरा ख्याल है हमारे यहां नहीं रहा कहते हैं कि आदमी मर जाए उसका इंतकाम न लिया जाए तो उसके सर से उल्लू निकल के बोलता है हाय खून ये मैंने कभी नहीं सुना हमारे यहां कहीं को ये होता हो। अहदे जालियत के अल्हम्दुलिल्लाह एक चीज तो छूट गई और अल्लाह करे किसी तरह ये बाकी बीमारियां भी हमसे निकल जाए। चौथी चीज ला अदवा वला तैयारता वला हाम वला सफर फरमाया कि ये जो तुम सफर के बारे में इतनी लिए फिर रहे हो ना कि सफर में ये नहीं होता सफर में वो नहीं करना नबी फरमाया कि इसकी नहोसत का तसव्वुर बिल्कुल गलत है। वला सफर सफर की हकीकत जो तुम लिए फिर रहे हो ये नहीं है सफर कतअन नहूस नहीं है इसमें कोई नहूसत नहीं है बल्कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो नहूसत का ही सरे से इनकार कर दिया नहूसत कोई चीज है नहीं अगर किसी को अल्लाह रब्बुल इज्जत किसी बीमारी में किसी मुसीबत में मुब्तला करता है तो उसके लिए अब वही दिन वही वक्त दूसरों के लिए खैर का वक्त होता है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन कान
इनका अगर ये नहुसत कहीं होती भी तो कहां होती? फरमाया घर में होती, औरत में होती, और तीसरी चीज घोड़ी या सवारी में होती। अगर होती तो इन तीन में होती, वरना कहीं ना होती। और इन तीन में जब नहीं है तो फिर कहां होगी? नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकार कर दिया, नहुसत कहीं है ही नहीं। ये तुम्हारा नजरिया सरासर गलत। चने बांट रहे हैं इस सफर के महीना में, और ये कहा गया कि आसमान से, अब तो पता नहीं कुछ मसाइल भी हमारे यहाँ कहाँ से लाते हैं, किन किताबों से लाते हैं, कुरान है नहीं पढ़ेंगे, हदीस है नहीं पढ़ेंगे, वहां वहां से खींच के मसाइल लाएंगे जिनका कोई किसी किस्म का एतबार नहीं होगा। 10 लाख जेन में रखें, 10,20,000 बीमारियां एक साल में आसमान से उतरती है, 10,20,000 बलाएं या बीमारियां आसमान से उतरती हैं, उनमें से 9,80,000 सिर्फ माहे सफर में उतरती है, ये महीना जो चल रहा है। अब इतनी बड़ी बड़ी खुराफात को हमारे यहाँ किताबों में जगह दी, हमारे लोगों ने इसको बयान, ओ इस महीना में ये होता है, इसमें वो होता है, इसमें इतनी बलाएं नाजिल होती हैं। अब जमा तफरी करके देखो कि किसी साल के लिए क्या बचा, सारी की सारी बलाएं तो पर इसी महीना में नाजिल हो गई ना। उधर नबी अकरम फरमाते हैं कि तुम्हारे इन नजरियात की कोई हकीकत नहीं, अहदे जाहलियत में हो, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहद मुबारक के बाद शुरू हो, क्यामत तक जब भी ये नजरियात आएंगे इनकी कोई हकीकत नहीं, ये सब गलत है। सफर का महीना आम महीनों की तरह एक महीना है, इसमें नहुसत, इसमें ये और इसमें वो, ये सारी चीजें जो है इनका कोई सर पैर नहीं। वक्त ज्यादा ना हो जाए तो थोड़ा सा जिक्र, मैं अभी थोड़े दिनों के बाद नया महीना शुरू होने वाला है, इशारा तो मैंने दे दिया ना आपको कि हमारे यहाँ कोई दिन, कोई महीना, कोई हफ्ता इन कामों से खाली नहीं है। लेकिन कुछ बड़े बड़े काम जो हमारे यहाँ होते हैं, जैसे मुहर्रम गुजर गया है, ये सफर चल रहा है, इतना बड़ा इस सफर के अंदर तूफान खड़ा कर दिया लोगों ने अपने अपने। अब ये अच्छा है कि इसके लिए कोई जश्न वशन नहीं होता सफर में, जश्न नाम की कोई चीज नहीं, नहीं तो जिस तरह ये खुराफात फैलाई गई हैं लोगों को, अगर जश्न नहीं तो ये 10 लाख बलाओं के खौफ से ये बाहर निकलने से लोगों को रोक देते। लेकिन कुछ चीजें ऐसी हैं कि लोग भी शायद पूरी तरह उन पर ईमान नहीं रखते कि कहते होंगे कि मौलवी क्या करते हैं हमारे काम। आप पैदा भी इसी महीने में, तारीख को छोड़ दीजिए, तारीख कौन सी थी वलादत की, कौन सी थी वफात की छोड़ दीजिए, सिर्फ इतना सब्र रखिए कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी महीना में पैदा हुए और इसी महीना में आपने वफात पाई। क्या हमें जेब देता है कि हम जश्न मनाएं? हमारे यहाँ आम तौर पर यह मशहूर है कि आदमी जब तक जिंदा है तब तक बर्थडे मनाते रहते हैं, जब फौत हो जाए तो कभी सुना है बर्थडे का? फिर क्या मनाते हैं? अगर किसी ने मनाना है तो बरसी मनाता है, बर्थडे खत्म हो गई, क्योंकि जो था वो मामला खत्म हो गया। हमारे यहाँ अजीब सब्र है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसी महीने में वफात पा रहे हैं और ये खुशियां मना रहे हैं, और खुशियां मनाने का अंदाज आपके सामने है, और रोज बरोज रूब तरक्की है। पहले यही मामला मामूली होता था, किसी ने नाते पढ़ ली, किसी ने कोई तकरीर कर ली, कोई जलसा छोटा मोटा रख लिया, आगाज इसका इसी तरह हुआ। हमारे यहाँ ये पाक हिंद की बात, पहले ये अरबों में आया, मुजफ्फरुद्दीन कोकवरी नाम का एक आदमी, छठी हिजरी में, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहद मुबारक में नहीं है, खुल्फ़ा राशिदीन के मुबारक में नहीं है, सहाबा इकराम के ज़माने में नहीं है, आइमा अरबा के ज़माने में नहीं है। अब उसके बाद आके आप छठी सदी अंदाजा करें कब शुरू होती है, पहले 500 साल खाली है, बल्कि 600 साल खाली, 625 हिजरी में आके
ये खुराफात का सिलसिला बढ़ना शुरू हुआ। उनमें से ये आदमी एक शिया था जिसने ये सिलसिला शुरू किया। शिया ने विलादत के लिए जो मौलूद है, मौलूद या मिलाद का नाम दोनों चल रहे हैं ना, उसने कोई एक मौलूद ने कई मौलूद ईजाद कर दिए फौरी तौर पे। हजरत हुसैन का मौलूद, हजरत हसन का मौलूद, नबी सल्लम का मौलूद, हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा का मौलूद, उसने कई मौलूद जब ईजाद किए। उनमें से ये भी था, खुद शिया है और भांड मरासियों को लाके इकट्ठा करके वो नचवाता और नाचता। ये है ईजाद करने वाला, भांड मरासियों को इकट्ठे करके बाकायदा जश्न करना और उसमें खुद भी नाचता डांस करता और सारे के भांड मरासी तो होते इस काम के लिए। ये आगाज करने वाला और इसकी तारीख, इस मौलूद की हसीयत जिस मौलवी ने दी उसको उसने बाकायदा इनाम दिया, हजार अशरफियां सुनवा, हजार अशरफियां उस जमाने में बड़ी रकम थी मौलवी साहब को दी। और उस मौलवी साहब का अहले इल्म ने जो तज़किरा किया है कहा कि नाअहल किस्म का इंसान था और गैर सही नसब, यानी उसका नसब भी सही साबित नहीं। इस किस्म के आदमी ने किताब लिखी, उसने छाप दी और आज का सिलसिला शुरू कर दिया। और वो मामला बढ़ते बढ़ते आप उस वक्त था थोड़ा सा वो बांधना चाहता था, दरमियान में सिलसिला ख़त्म हुआ, हमारे यहाँ पाक व हिंद में आया, हमने फिर उसका जो हशर किया है वो अब आपके सामने। सारा दिन नहीं बल्कि एक अरसा पहले शुरू हो जाते हैं चंदे इकट्ठे करने वाले, हम हलीम पकाएंगे और ये पकाएंगे वो पकाएंगे, उस दिन लोगों को खिलाते हैं, सबीलें लगाते हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस दिन सबीलें लगाने के लिए क्या, नाऊज़ बिल्ला, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पैसा नहीं था। अगर ये मान ही लिया जाए कि एक एतबार से मक्का वाले 13 साल जो हैं वो ज़रा गुरबत के थे, मक्का वाले 13 सालों में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पैसा नहीं था और सहाबा किराम जो है वो भी ज़रा गरीब थे, लेकिन मदीना मुनव्वरा में आकर तो आप बादशाह हो गए और कैसो किसरा के खजाने और इधर उधर से दौलतें जो हैं वो इकट्ठी हो गए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों में ढेर हो गई। आपने फिर भी ये काम नहीं किए, सहाबा ने नहीं किए जो अपनी जान हथेली में रखे फिर रहे हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इशारा करें तो हम कुर्बान कर दें। उनके पास झंडियां लगाने के लिए पैसे नहीं, क्या वो 4 बल्ब नहीं ज्यादा लगा सकते थे? अपने जमाने में 4 लालटेने या शमे ज्यादा रोशन नहीं कर सकते थे? कुछ नहीं हुआ, किसी ने कुछ नहीं किया। हमारे यहाँ पहले मौलू शरीफ नातें और चंद मजामी और फिर आगे सिलसिला आहिस्ता आहिस्ता बड़ा, खाने शामिल होना शुरू हो गए, हमारा अल्हम्दुलिल्लाह खाता खुल गया। मौलवी को तो खाना चाहिए ना फ्री में हो जो अच्छा भी हो, हमारा खाता शामिल हुआ आहिस्ता आहिस्ता उसमें तरक्की आना शुरू हो। और आपके सामने ये रबीउल अव्वल का जो जश्न है वो आपके सामने भी है, मैं भी देखता रहा हूँ एक अरसे से कि रोज बरोज तरक्की कर रहा है या नहीं। तरक्की तो महसूस करते हैं ना, पहले मामूली था, उसके बाद इसमें कुछ तरक्की की गई, गलियों में निकलना शुरू हो गया जुलूस, और उसके बाद ये तरक्की शुरू हुई कि उन्होंने आहिस्ता आहिस्ता, अभी ये पिछले साल या पिछले से पिछले साल की बात है, केक काटा गया, बड़ा केक बनाया, मौलाना बैठे हुए हैं, मौलाना हजरात हैं, अकेला भी नहीं, इतना लंबा छोरा रखा हुआ है, बड़ा केक उनके सामने है और बाकायदगी के साथ वो केक काटा जा रहा है और हैप्पी बर्थडे यार सुनो, आमदी रिकॉर्ड बात है, सबके पास ये क्लिप होगा, हैप्पी बर्थडे या रसूलल्लाह, ऐसे जैसे कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नाउज़ बिल्ला जैसे अपने बच्चों का हैप्पी बर्थडे कर रहे हैं ना। ईसाइयों से आ जाए कबूल है, हिंदुओं से आ जाए कबूल है, शिया से आ जाए कबूल है, अपनी किताबुल्लाह और सुन्नत रसूल की परवाह नहीं। असल दीन क्या था? किताबुल्लाह सुन्नत रसूल,
नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमा गए हैं कि जब तक तुम इन दो चीज़ों को चिमटे रहोगे, इन दो चीज़ों को पकड़े रखोगे, लन तदिल्लू, कभी भी गुमराह नहीं होगे। इन दो चीज़ों को छोड़ देगो, यकीनन गुमराही आएगी। और सही बात यह है कि आज हम इन दोनों किताबों से बहुत दूर होते जा रहे हैं। उसी दूरी का नतीजा आज ये है कि हमारे यहाँ बिदात को, खुराफात को बिल्कुल इतनी खुली आज़ादी है, जो चाहे जब चाहे कर गुजरे, कोई पूछने वाला नहीं, कोई बताने वाला नहीं। दीन के लिए हम मेहनत नहीं करते। कुछ लोगों ने इस लफ्ज को बड़ा अपने लिए एक इस्तलाह बनाया हुआ, दीन के लिए मेहनत। लेकिन उन लोगों से कतअ नजर, दीन के लिए हमें खुद अपने, वो तो लोगों के लिए मेहनत करती है, दीन में लोगों को फैलाएं, हमें कम से कम अपने लिए तो मेहनत करनी चाहिए कि दीन कहां से ले, किस से सीखें, क्या पढ़ें और क्या सुनें। हम सुनने के लिए भी वो सुनेंगे जो अच्छा लगे, ये परवाह नहीं कि वो सही है या गलत है। हमारे यहाँ एक अरसा हुआ एक क्यू टीवी के नाम से टेलीविजन चल रहा है और उस पर नातें बड़ी अच्छी आती हैं। अपने कोई सुनता है आजकल कि नहीं, लड़कियां नौजवान बन संवर कर, मन ठन कर, वो उन्होंने क्यू टीवी देखने को तो कुरान लगता है ना, कुरान टीवी, क्यू टीवी, कुरान टीवी, अजीब किस्म का सिलसिला उन्होंने शुरू किया हुआ है। बना सवार के लड़कियों को 4-6-10 को एक को आगे लाया, ना शरीफ पढ़ रहे, वो बड़े लोग बकसरत बड़े शौक के साथ देखते। अब वहाँ किसी आलम को तो वहाँ बैठने की इतनी इजाज़त नहीं होती, जो अपना को बैठाते हैं बैठाते हैं, सही कैसेट सही कोई क्लिप किसी को दे दो तो नाक मुँह चिराएंगे, ये तो मौलवी है। आपके लिए सारी हम उसी तरह की क्यू टी वी तरह की तकरीरें भी लाएं तो आप सुनेंगे। अल्लाह ताला से डरें, अपने सुनने के लिए एक मैयार मकरर करें, अपने देखने के लिए मैयार मकरर करें, अपने पढ़ने के लिए मैयार मकरर करें। आप अपने घर में ज्यादा किताब ना रखें, ज्यादा मैं नहीं कहता कि बहुत ज्यादा किताबें रखो। आज आपके सामने मैं 2-4 किताबों का जिक्र करता हूँ, हर आदमी को चाहिए कि उसके घर में वो जरूर हो। जिस जबान का आदमी है उस जबान में उसका तर्जमा मौजूद है, कुरान करीम सबसे पहले। 60 से ज्यादा जबानों में तर्जमा आपके मुल्क में शाया हो चुका है, सऊदी अरब 60 से ज्यादा जबानों में किंग फहद कुरान कॉम्प्लेक्स से ये तर्जमा और मुख्तसर तफसीर शाया हुई, जो अहसनुल बयान के नाम से दारुसलाम में भी बिक रही है। जिसको गवर्नमेंट से नहीं मिलती, दारुसलाम से ले ली, एक ही चीज है वो, और उसकी मुख्तलिफ ज़बानें मौजूद हैं और मुख्तसर तफसीर है अहसन अल बयान, जिसमें बहुत सारी तफसीरों का निचोड़ रख दिया गया। आपको तफसीर की तकरीबन तमाम किताबों से वो अकेली किफायत कर जाए। उलमा का काम है लंबा चौड़ा पढ़ें और लंबा चौड़ा बयान करें, हमारे लिए वो काम है। दूसरी किताब है बुखारी शरीफ, तकरीबन हर जबान में, मोटी हर जिंदा जबान में वो भी मौजूद है, जिसके बारे में उलमाए उम्मत ने कहा है अस्सहुल कुतुब बाद किताबिल्लाह है सही इमाम बुखारी, कुरान करीम के बाद इस रूए जमीन पर अगर कोई सही तरीन किताब है तो वो बुखारी ही। दुनिया भर के उलमा कह रहे हैं, अगर चंद एक उनमें से उठेंगे और वो उसके खिलाफ, कुदरती बात है कि हसद शुरू से आ रहा है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह को अल्लाह ने इतना मकाम दिया कि हासदीन ने अब आहिस्ता आहिस्ता ये कहना शुरू कर दिया बुखारी बुखारी बुखारी, बल्कि कई तो कहते हैं कि इनको बुखारी का बुखार आया हुआ है। बुखारी का बुखार हमें क्यों ना आए, जबकि उसमें अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस बंदे को तौफीक दी। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 7,000 वो हदीसें जमा कर दी जो सही सनद से साबित। दूसरा नंबर है सही मुस्लिम का, बुखारी मुस्लिम 2 किताबें, इधर आ गया कुरान करीम की तफसीर 3 किताबें और फिका की 1 किताब ले रहे। वो यहां हमने शुरू की थी बाकायदा दरसर बनने के लिए इसी कमरा में, फिक्हे किताब सुन्नत,
फिक्ह किताब व सुन्नत, दारुस्सलाम ने ये उर्दू में छापी है, असल ये अरबी में है, बेहतरीन है, मुख्तसर है, एक ही जिल्द है उसकी, एक ही वाली बस। आप वो ले लें, आपके पास ये कितनी किताबें हो गई हैं? चार किताबें हैं इनकी, बुखारी और मुस्लिम की एक ही जिल्द नहीं मिलेगी, उनकी जिल्दें ज़्यादा हैं, यानी 10-15 किताबें आपके घर में हों। मेरा ख्याल है कि आपको इंशाल्लाह किसी चीज़ की ख़ास ज़रूरत नहीं पड़ेगी। एक किताब का और इजाफा कर लें और वो है बुलूगुल मराम। जी, बुलूगुल मराम हाफिज़ इब्ने हजर अस्कलानी रहमतुल्लाह अलैह की किताब है, जिन्होंने सही बुखारी की शरह लिखी है। सही बुखारी की शरह फतहुल बारी, उन्होंने ये बुलूगुल मराम लिखी। सोबल इस्लाम उसकी शरह बड़ी मशहूर है और बहुत सारी शरह लिखी गई हैं, लेकिन जो हमारे यहाँ उर्दू में छपी है बुलूगुल मराम दो जिल्दों में, दारुस्सलाम ने वो भी छापी है, बेहतरीन किताब है। मैंने अपना तजर्बा जिक्र करके बात को ख़त्म कर देता हूँ। मैंने अपने एक साथी को दी वो बुलूगुल मराम, मैंने कहा कि ये पढ़ा करो। इंजीनियर था, बहुत बड़ी कंपनी का, ये जो स्कूलों की बसें हैं सारे मुल्क की, यूएई में, दुबई में, सारे मुल्क की बसों का जो मेन वर्कशॉप है उसका वो मैनेजर भी था। मैंने कहा काम वाले आदमी हो, ज़्यादा नहीं तो ये किताब रख लो। किताब ली, किताब रखी, कुछ अरसे के बाद मुलाकात हुई तो कहने लगा कमाल किताब है। मैंने उसको पढ़ने का तरीका बता दिया कि आप इसको सबकन ना भी पढ़ें, मुसलसल आपको कोई दीन का मसला पेश आ जाए, इंडेक्स निकालें, फहरिस्त निकालें, उसको वहाँ से उस सफ़े पे चले जाएं, आपको इंशाल्लाह मसला मिल जाए। यकीन माने कि उस आदमी ने इतनी तारीफ की किताब की, कहा कि कोई मसला ही ऐसा नहीं आ रहा कि जो मुझे मिलना चाहिए। और सिर्फ दो जिल्दें, कुछ ज़ईफ़ हदीसें उसमें हैं, उनकी बाकायदा वजाहत कर दी गई कि ये ज़ईफ़ हदीस है। आप ये चंद एक किताबें हर शख्स अपने घर में रखे, अपने लिए विरासत में छोड़ के जाए, आपके बच्चे भी पढ़ेंगे कल को। हम विरासत में सिर्फ दिरहम और दीनार, पैसा, दौलत, माल, कोठियां, कारें, ये छोड़ना चाहते हैं। कुरान भी विरासत में छोड़ें, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान भी विरासत में छोड़ें, कुरान करीम, बुखारी, मुस्लिम और बुलूगुल मराम, ये सिर्फ हदीस रसूल और कुरान करीम, तीन किताबें हदीस की, एक अल्लाह रब्बुल इज्जत का कलाम। अल्लाह ताला मुझे और आप सब लोगों को कुरान करीम और सुन्नत रसूल को पढ़ने और उस पर अमल करने की तौफीक दे।